भाई अगर कम बजट में एक पीसी बिल्ड सर्च कर रहे हो ना, बच्चे बहुत परेशान कर रहे हैं भाई, पीसी चाहिए, सस्ते में चाहिए, गेमिंग करनी है, एडिटिंग करनी है, भाई कोई दिक्कत नहीं, हम करवा देंगे। विंडो एक्सेल, पावर पॉइंट वगैरह ये सारे सॉफ्टवेयर आपके सपोर्ट करेगा प्रोसेसर। कम बजट में आपको मिल जाएगा प्रोसेसर राइजन 5 में 3400G, जिसके अंदर 4 कोर 8 थ्रेड देखने के लिए मिल जाते हैं। मदरबोर्ड आप यूज कर सकते हो आसूस ब्रांड का, अच्छा ब्रांड है, 3 साल वारंटी के साथ में, A520 एम के DDR4। उसके बाद में 8 GB रैम भी मिल सकती है आपको DDR4 में, जो कि आएगी 3200 मेगाहर्ट्ज में। उसके बाद में एसएसडी की बात करें, 256 GB 60 एसएसडी यूज कर सकते हो स्टोरेज के लिए। उसके बाद में कैबिनेट, 3 फैन का RGB कैबिनेट मिल जाएगा 500 वोल्ट की सप्लाई के साथ में। ये कंपोनेंट्स आपके रेडी हो जाएंगे मात्र 20,000 रुपए में।